To all, I, Dr. Vidushi Singh, welcome you all to today's session with Dr. Karnika Seth on It's About You, Be Digitally Safe. Digital safety, frequently referred to as internet safety, media safety, online safety, or cyber safety, means many things. Digital safety is learning how to safeguard your privacy and protect your family from predators as we connect in this new digital age. During this time of lockdown, most of us are using the cyberspace like never before. So it is very important for each one of us to be aware of how to keep ourselves digitally safe. I am grateful to the management of ITS for being very thoughtful of organizing a session on a topic which is very relevant in today's time. I would like to welcome our guest of the day, Madam Karnika Seth, Dr. Karnika Seth. It's my privilege to welcome you, ma'am. Dr. Seth is an alumnus of Faculty of Law, Delhi School University and King's College, University of London. She is an internationally renowned cyber law expert practicing in the Supreme Court of India and Delhi High Court. She is a distinguished author as well, policy maker, and an educator on cyber laws. She is a visiting faculty to many prestigious educational institutions in India. She is the managing partner of Seth Associates, an established law firm based in Delhi. Dr. Seth is also the chairperson of Lake Siberia, the world's first integrated cyber laws research, forensics, and legal consulting center. She is the founder of Foundation of Institutional Reform and Education that has delivered cyber safety sessions to over 1 lakh school students in India. She has been consulted by the University Grants Commission of India, National Law School of India, and other reputed educational institutions for formulation of cyber law education courses in India. Dr. Seth was conferred the Law Day Award from the Chief Justice of India. She also received the award of National Gaurav Award in 2017 for exemplary contribution in the field of cyber laws. She also received the award of Eminent CIO of India in 2018. Ma'am, on behalf of the ITS Parivar, I extend a very hearty welcome to you. I also welcome our Director UG Campus, Dr. Sunil Kumar Pandey, sir, and our Vice Principal UG Campus, Professor Nancy Sharma, ma'am. I would like to thank both of them on behalf of the students for always thinking for the students' upliftment and well-being. Now, I would request our Director UG, Dr. Sunil Kumar Pandey, sir, to give welcome address and motivate us. I request, sir. Thank you, Dr. Vidushi ji. Having Karnika ma'am in session like this, it is almost more than a decade when for the first time she visited our institute. And in our first ever national seminar on cyber crime. And since then, we have always been blessed to get her support. She has always been visiting our institute whenever we have requested. And whenever she visited our institute, whenever she interacted with us, with the students, we all have got a different perspective altogether. And every time, every new time she came, we got different rules, different laws, different articles. And very few people, I don't know how many of you are aware that even in IT Act of India, one of the most important chapters, which is related to women safety and security, those contents were prepared under chairmanship of Karnika ma'am. So all of us are forced to be in a digital platform, we have been forced to be go for digital migration. And whenever we are moving from a social space to the virtual space, in social space we have lots of liberty, we have lots of
factors which we take care of to keep ourselves safely, to keep ourselves protected. Because when we meet with the people, connect with people, we have that opportunity to understand them, to read them, and to see whether they are whether we should go ahead, whether we should have contact or not. But when we are in cyberspace, most of the time it happens we are dealing with the people to whom we might not have seen at all. We are communicating on a plate on a, in an environment where everything is invisible. And to keep ourselves safe and secure on invisible platform is, I think, one of the most toughest thing, because we do not know anything. And that's where every day we are encountering different issues, different problems, which are whether it is related to banking, whether it related to different kind of frauds, related to cyber stacking or bullying. A number of things are happening, and one thing is common in all those cases: mostly people are not aware that what these spaces, how they should use this space, and how they should what they should do to keep themselves safe, secure, even while using this cyberspace. And in this current time, at least, this is very important that we understand all these things. We understand this to keep ourselves safe, to keep our family safe. And of course, if we and our family is safe, our country will be safe. I'm sure that this is going to be one of the best enlightening sessions, because this is important for each of us. Whether we are from IT, whether we are from management, whether we are from hospitality, whether we are from healthcare, irrespective of domain and vertical we are in, this is important for all of us. So on behalf of Institute, on behalf of all the faculty members, directors of our different institutes, and all those students who are connected with us, ma'am, I welcome you in this virtual forum, and we look forward to to a wonderful enlightening session. Welcome once again, ma'am. Thank you so much. At the outset, I'd like to thank ITS University, Dr. Sunil, Nancy, and all the team members who have taken this initiative of arranging this interaction today. I think this is by far one of the most important topics today, although we are talking about COVID and lockdown. But we also understand the gravity of the situation that we are in, and the rising cyber crimes, and how vulnerable our children are today. So at the outset, thank you so much for having this live streaming this topic today. And it's always been a pleasure to be speaking at RTS. And yet again, today I wanted to reach out to all the school, I would say teachers or faculty members, the children who will be listening to us today. And we will be talking about child safety and protection and cyber crimes. And I intend using a mix of both English and Hindi, because we are catering to maybe tier two, tier three cities also. And today, this topic touches us all. It's not something which we are only experiencing in NCR or urban populace. So, कार्यक्रम है हम आज साइबर सेफ्टी की चर्चा करने जा रहे हैं, जिसमें कि हम बात करेंगे किस तरीके के साइबर क्राइम्स आजकल बच्चों की लाइफ्स को अफेक्ट कर रहे हैं. और एक पेरेंट होने के नाते, एक एजुकेटर, एक टीचर होने के नाते, हमें ये जागरूकता, इस चीज़ की अवेयरनेस होना बहुत ज़रूरी है. मैं शुरू में ही ये कहना चाहूँगी कि NCERB की अगर आप डेटा देखते हैं, तो जो राइज हुआ है हमारे साइबर क्राइम में, द काइंड ऑफ क्राइम्स विच हैव रिजन इन द लास्ट डेकेड और टू हैव बीन फिनोमिनल. और अगर आप पेस देखेंगे तो 77% का जंप है लास्ट ईयर का डेटा NCERB का, और जो अभी देते हैं आप डेटा देखते हैं तो उसमें 77% का जंप हुआ है. उसके बाद कोविड के दौरान 86% का जंप दिख रहा है साइबर क्राइम्स में, 86% एज पर MHA रिपोर्ट्स. और इस दौरान में जब हम सब एक लॉकडाउन के दौर से गुजर रहे हैं, डेफिनेटली मेंटल एंग्जाइटीज बहुत हैं और नए तरीके के चैलेंजेस हैं. जैसे ऑनलाइन स्कूलिंग की हम बात करें, तो पहले तो यही नहीं पता कि कौन सा ऐप या कौन सा पर्टिकुलर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम यूज़ करा जाए, उसको समझने में भी टाइम लगता है.
और उसके चलते बहुत सारे lot of फेक एप्स जो सर्कुलेशन में आ गए हैं और बहुत सारे लिंक्स जो है फेक लिंक्स शेयर हो रहे हैं, जिसकी वजह से स्पेशली स्कूल चिल्ड्रन और बड़े भी दोनों उसकी कहते हैं ना कि क्राइम रेट बढ़ गया है, बिकॉज वो उसकी ट्रैप में फंस जाते हैं. बिकॉज चाहे आप QR कोड स्कैनिंग से मोबाइल पेमेंट्स कर रहे हो, चाहे आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए को यूज कर रहे हो, तो इंटरसेप्शन हो रहा है, हैकिंग हो रहा है सिस्टम्स का और आपका जो क्रूशल डेटा है उसकी. तो यही चर्चा हम आज करने जा रहे हैं. वी विल बी टॉकिंग अबाउट ऑल दीज इश्यूज टुडे. बट शुरू में ही आपको ये बताती हूँ कि पॉक्सो का जो है एक्ट, जो स्पेशल एक्ट बनाया गया है बच्चों के लिए, 32,000 से ज्यादा केसेस उसमें हुए हैं. लास्ट मतलब जो डेटा NCRB का आया है उसमें से 1500 के करीब केसेस जेजे एक्ट के हैं, जुवेनाइल जस्टिस के अंदर, और स्पेशल एक्ट्स के अंदर भी कुछ हैं. ये क्राइम्स अगेंस्ट चिल्ड्रन में 20% जंप है और 6% वुमेन और ज्यादा टारगेट हो रहे हैं. 20% चिल्ड्रन टारगेट हो रहे हैं, तो 20% चिल्ड्रन आर बीइंग टारगेटेड एंड राइज ऑफ 6% एवरी ईयर में भी ज्यादा भी हो रहा है इस चीज में. क्योंकि मैं मानती हूँ कि बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जो अंडर रिपोर्टिंग हो रही है, काफी लोग इसको रिपोर्ट तक नहीं करते. सो ये मान के चलेंगे तो तीन तरीके के ज्यादा केसेस बढ़ गए हैं, मोर ऑफ थ्री काइंड ऑफ केसेस. वन इज फ्रॉड, सेकेंड इज सेक्शुअल हैरेसमेंट और थर्ड इज डिफेमेशन, किसी की मानहानि करना. सो ये तीन तरीके के ज्यादा हमने ट्रेंड्स देखे हैं. और मैं सीधा आती हूँ अब प्रॉब्लम्स के ऊपर कि ठीक है, हमने देखा है कि ये बहुत बढ़ रहे हैं क्राइम्स, और स्पेशली लॉकडाउन के दौरान बहुत बढ़ रहे हैं, और तभी ये सेशन बहुत ज़रूरी है. हमें इसके अंदर एक इंसाइट लेना ज़रूरी है, एक अवेयरनेस की ज़रूरत है. तो क्राइम्स हैं कौन से जो ज़्यादा क्राइम्स बढ़ रहे हैं? बुलिंग इज़ वन ऑफ द मोस्ट रैम्पेंट क्राइम्स टुडे. आपने सुना होगा, देखा होगा, पढ़ा होगा रिपोर्ट्स में कि बुलिंग बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है. बुलिंग में किसी बच्चे को बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे या व्हाट्सएप या किसी भी तरीके से बहुत ज़्यादा परेशान करना, इंटिमिडेट करना, और उसको उसकी उसकी कहते हैं ना कि उसकी सेल्फ एस्टीम को हर्ट करना, ये सब चीज़ें बुलिंग में आती हैं. और पीयर्स के अंदर जैसे दो तीन क्लासमेट्स हैं और ज़्यादा ग्रुप भी हो सकता है, लॉबिंग चलती है, एक दूसरे के अगेंस्ट कुछ लिखा जाता है उसको परेशान करने को, तो बुलिंग बहुत जरिए से हो रही है, स्पेशली सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में. और व्हाट्सएप ले लो या और भी कोई पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म है, उसके जरिए बहुत ज़्यादा बुलिंग का इंसिडेंस बढ़ रहा है. देन है स्टॉकिंग. स्टॉकिंग के मतलब होता है बेसिकली किसी को फॉलो करना. अब आप फॉलो कर रहे हैं तो सोशल मीडिया पे फॉलो कर रहे हैं, या वो क्या पर्टिकुलर साइट्स वॉच कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, वो सारा ऑनलाइन एक्टिविटी को मॉनिटर करना. अब वो कैसे हो सकता है? बहुत तरीके हैं आजकल. जैसे ऑनलाइन आप कोई पर्टिकुलर लिंक को क्लिक कर लेंगे, अगर की लॉगर होगा उसमें, की लॉगर क्या करता है, CCTV जैसा काम करता है. तो जो भी एक बच्चा उस पर टाइप कर रहा है, कुछ भी व्यू कर रहा है अपने गैजेट पे, अगर वो हैक्ड है, की लॉगर से इन्फेक्टेड है, तो उसमें सारा कुछ भी जो भी वो साइट्स देख रहा है वो भी विजिबल हो जाएगा. सो इसीलिए ये बढ़ रहा है, प्रॉब्लम्स बढ़ रहे हैं. और फिर स्टॉकिंग का भी इंसिडेंस बढ़ रहा है, मैलवेयर बहुत ज़्यादा फैल रहा है. देन ग्रूमिंग है, ग्रूमिंग चाइल्ड पोर्न. अब ये ऑब्सीन कंटेंट जो है बच्चों के रिलेटेड हो या मॉर्फिंग के, मतलब पिक्चर्स को ऑल्टर करके लगाया जाए, कोई भी अश्लील तरीके की पिक्चर हो, वीडियो हो, बहुत सर्कुलेशन में है इस टाइम. और उसको ब्लॉक करने के लिए काफ़ी कोशिश गवर्नमेंट भी कर रही है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स कर रहे हैं, टेक्नोलॉजीज डेवलप कर रहे हैं, बट बच्चों को वो अफेक्ट कर रहे हैं. इन्वेजन ऑफ प्राइवेसी एक और चीज़ है. कोई हिडन वेबकैम लगा देना, जैसे मैंने बोला की लॉगर लगा देना, उसके ज़रिए जो MMS बनेगा उसको वायरल कर देना, इस तरह की टेंशन्स जो हैं सोसाइटी में, जो पहले शायद नहीं होते थे, क्राइम्स ऑफलाइन क्राइम्स होते थे, ऑनलाइन में कन्वर्ट हो गए हैं. फिर ब्लैकमेल है, सेक्सटॉर्शन है, क्योंकि कुछ भी सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट मिल जाएगा उसके बाद एक्सटॉर्शन और ब्लैकमेल शुरू हो जाएगा. एंड सेक्सटिंग एक नया टर्म है, जिसमें कि एक मैसेजेस भेजे जाएँ दूसरे मतलब बच्चे को, स्पेशली मैंने देखा है गर्ल्स को, कई केसेस हैंडल किए हैं इस तरीके के,
जिसमें स्कूल्स में एक्सपीरियंस हुए कुछ इस तरह के इश्यूज हैं. एंड आई हैव बीन पार्ट ऑफ स्कूल बोर्ड पॉक्सो बोर्ड एंड अदरवाइज यू नो सेक्शुअल हैरेसमेंट केसेस वी हैव सीन अ लॉट ऑफ देम दैट यू नो रिक्वायर अ लॉट ऑफ न्यू गाइडलाइंस टू बी मेड इन द स्कूल. पॉलिसी मेकिंग की ज़रूरत है और बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें कि यू नो आईटी पॉलिसी नहीं है इनसे स्कूल में या सेक्शुअल हैरेसमेंट के अगेंस्ट पॉलिसी नहीं है, तो वो बनाने की भी ज़रूरत है. और मॉर्फिंग ऑफ पिक्चर्स, जैसे बिल्कुल मैंने आपको बताया कि मॉर्फिंग चल रही है, मेमेस बनाए जा रहे हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जो कार्टून बना देते हैं या कोई डेफेमेटरी कॉन्टेंट सर्क्यूलेट कर देते हैं, वो भी इलीगल है. और फिशिंग अटैक्स बहुत बढ़ रहे हैं, फाइनेंशियल फ्रॉड्स जिसे कहते हैं, तो अगर कोई पर्टिकुलर क्रेडिट कार्ड इन्फॉर्मेशन ले लिया जाए, बच्चे जैसे 12 साल के बच्चे हैं 13 साल के बच्चे हैं वो कुछ खरीद रहे हैं, ऑनलाइन रिसर्च कर रहे हैं, कोई बुक ऑर्डर कर रहे हैं, तो उस तरीके से उनसे कोई फ़ोन करके या वैसे VOIP के ज़रिए या SMS के ज़रिए कुछ इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं जो कि क्रेडिट कार्ड रिलेटेड हो या डेबिट कार्ड रिलेटेड हो, और वहाँ से फिशिंग अटैक्स बढ़ गए हैं. फेक न्यूज़ एक और एक पर्टिकुलर और प्रॉब्लम है, जिससे कि बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं कि बच्चे विदाउट रियलाइजिंग कि ये न्यूज़ सही है या नहीं, वो फर्स्ट सर्कुलेट कर देते हैं. सो ये इश्यूज़ हैं मोटे मोटे जो मैं बता रही हूँ आपको, 14-15 ये ऐसे इश्यूज हैं जो बहुत कॉमन हो चुके हैं. और मैं आपको रियल लाइफ केस स्टोरीज बताना चाहती हूँ कि हमने किस तरीके के केसेस डील किए. फर्स्ट ऑफ ऑल एक केस ऐसा था जिसमें कि एक गर्ल है, उसके फ़ोन के अंदर एक पर्टिकुलर लिंक आया और उसके किसी क्लासमेट ने ही व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया कि ये पर्टिकुलर आप लिंक को ले लीजिए और इसको इसमें कुछ इंटरेस्टिंग डिस्काउंट्स हैं ऑफ सम बुक्स. बच्चे ने वो क्लिक कर लिया. अब उसके बाद वो जो है सर्कुलेट तो नहीं, मतलब उसमें इन्फेक्ट हो गया एक बारी वो डिवाइस, उसके बाद की लॉगर था उसमें, तो जो भी इंफॉर्मेशन या जो भी वो सर्कुलेट मतलब कुछ भी रीड कर रहे हैं नेट पे या लिख रहे हैं वो सारा विजिबल है दूसरे पर्सन को. और उसके बाद जो सेक्सटॉर्शन रैकेट शुरू हुआ, उसको बुली करना, फेक अकाउंट बना करके उसी पर्सन ने, उसी बच्चे ने, एक और बच्चा है, बहुत सारे मटेरियल्स ऐसे भेजने जो सेल्फीज हैं उस बच्चे के, बिना इजाज़त के वो क्लिक्स हुए हैं, वो सब मैलवेयर इन्फेक्टेड था डिवाइस. इस वजह से जैसे कहीं भी वेबकैम लग जाता है तो वो कुछ भी पिक्चर्स क्लिक हो सकते हैं, उसी तरीके से वो मैलवेयर के थ्रू ये सारी प्राइवेट इंफॉर्मेशन जो भी बच्चे की थी जा रही थी. सो सेक्सटॉर्शन, एक स्टॉकिंग रैकेट, एक मैलवेयर के थ्रू भेजा हुआ की लॉगर से एक सेक्सटॉर्शन रैकेट बना, एक आइडेंटिटी थेफ्ट भी हुई साथ में, और उसके बाद उसको ब्लैकमेल भी हुआ. सो ये सारे जो क्राइम्स हैं एक सिंगली कई बार नहीं होते, कई बार ही वो जुड़ जाते हैं, बहुत सारी मोडस ऑपरेंडी पर डिपेंड करते हैं क्या पर्टिकुलर तरीका यूज किया गया है उस क्राइम को करने के लिए. अब कई बार जैसे हमने देखा है कि बच्चे अपनी सेल्फीज हैं वो लेते हैं, कुछ ऐसे पर्सनल सेल्फीज होते हैं जो नहीं लेने चाहिए. आप में से कई लोग मुझसे एग्री करेंगे कि बहुत सारे ऐसे सेल्फीज हैं जो बच्चे ले रहे हैं और उनको नहीं लेने चाहिए, और फिर वो ढूंढते हैं कि उन्हें कहाँ सेफगार्ड किया जा सकता है बिना पूछे, कई बारी बिना रिसर्च किए वो उस पर्टिकुलर सेल्फीज को कहीं स्टोर करना चाहेंगे. बहुत सारे ऐसे एल्बम्स हैं, बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जो कहते हैं कि हम ये प्राइवेट रखेंगे, किसी को नहीं विजिबल होगा. एक ऐसे केस में हुआ कि वो बच्चों ने, एक बच्चे ने अपना पूरा सेल्फीज, ऐसे पर्सनल सेल्फीज लोड किए एक पर्टिकुलर वेबसाइट पे जो कि एक वॉलेट लॉक प्रेजेंट कर रहा था, लेकिन उसको टर्म्स नहीं पड़े उसको. अब टर्म्स नहीं पड़े तो उसमें तीन ऑप्शंस थे कि आप सिर्फ ओनली फॉर योर व्यूइंग और यू वांटेड फॉर यू नो सर्कुलेशन इन योर फेसबुक फ्रेंड्स और अदर फ्रेंड्स, और थर्ड ऑप्शन था फॉर पब्लिक व्यूइंग. तो उसने देखा नहीं और उसने कोई भी ऑप्शन नहीं, डिफॉल्ट ऑप्शन जो था सर्कुलेशन अमंग सोशल मीडिया फ्रेंड्स चला गया. सो सारे उसकी जो ऑब्जेक्शनेबल पर्सनल पिक्चर्स मान लीजिए were visible. Now in such a scenario, obviously बच्चे को घबराहट हो गई जब उसे पता चला ये इस तरीके के वीडियो या इस तरह के मेरे पर्सनल पिक्चर्स चले गए. तो ऑब्वियसली इस तरह के स्ट्रेस डिवेलप हो जाते हैं कि बच्चे they will not you know agree to even share with somebody, और बहुत से सुसाइड केसेस बढ़ गए हैं इस चक्कर में. तो
वी हैव टू टेल आवर चिल्ड्रन, हमें बच्चों से बताना है कि दिस इज नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड. एक तो हमें सावधानी बरतनी है, दूसरी चीज वी हैव आफ्टर बीइंग केयरफुल इफ स्टिल समथिंग हैपेंस देयर आर काउंसलर्स, देयर आर एजुकेटर्स, देयर आर एक्सपर्ट्स, देयर आर स्कूल्स हु विल लिसन, हु विल डू सम वर्क विद यू एंड टैकल द सिचुएशन. कोई भी चीज लाइफ से बड़ी नहीं है, सो वी हैव टू टेल. हमने न्यूज रिपोर्ट्स में पीछे पड़ा है, वी हैव सीन सो मेनी इंसिडेंसेस. We had this boys locker room case lately, and then before that we heard in the paper that there was a boy who has committed suicide. Now out of these kind of incidents, we have to stop this and do something corrective right now. Abhi bhi hum bachcho se agar baat kare aur ye samjhaye na, I think maine shayad, I don't know the numbers, but shayad kafi several of schools and children have interacted with by now, जिसमें कि हम यही इश्यूज को डिस्कस करते हैं, यही इश्यूज डील करते हैं, एंड चिल्ड्रन कम अप विद लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम्स, एंड ये प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन वी हैव टू गिव देम, बिकॉज़ दे डोंट नो व्हाट इज रॉन्ग, व्हाट इज राइट, क्या लीगल है, क्या इलीगल है. फॉर एग्जाम्पल, एक इंटरेक्शन में ये क्वेश्चन आया कि मैडम हम क्या टोर यूज कर सकते हैं, वी वॉन्ट टू गो टू द डार्क वेब, क्या हम उसे यूज कर सकते हैं, इज इट इलीगल? नो. I said no, because अगर आपको अपनी आइडेंटिटी हटानी, मतलब छुपानी है, नहीं दिखाना चाहते आप क्या ब्राउज कर रहे हैं, it's not a crime. But अगर आप किसी की फेक प्रोफाइल बनाते हैं, and if you are, uploading certain information and you try to trouble somebody, obviously you have to tell them कि ये criminal activity है, तो ये नहीं करिए. Even if you're trying to do it for fun, आप मजे के लिए कर रहे हैं या कोई मजाक कर रहे हैं, it is not that ignorance of law जो है is not an excuse. तो जो कानून है, मेरे हिसाब से स्कूल्स में राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, जब हम बच्चों को एक आईपैड देते हैं या एक बच्चों को कोई भी सिस्टम देते हैं, डेस्कटॉप देते हैं या एक फोन देते हैं, वी हैव टू एजुकेट देम अबाउट नेटिकेट, क्या चीज सही है नेट पे, क्या चीज गलत है. एंड आई थिंक दैट रिस्पॉन्सिबिलिटीज लाइज विद अ लॉट ऑफ स्टेक होल्डर्स, जैसे स्कूल्स हैं, पेरेंट्स हैं, टीचर्स हैं, इवन चिल्ड्रन देमसेल्व्स, दे हैव टू एजुकेट देमसेल्व्स के क्या चीज सही है यार और क्या नहीं है, और कुछ गलत है तो रिपोर्ट इट, डिस्कस इट, दैट इज द नीड ऑफ द आवर. फिर आई थिंक और भी जो इम्पोर्टेंट केसेस हमने जो देखे हैं या केस स्टडीज की आप बात करें, एक फेक प्रोफाइल वाला इशू था जिसमें एक पर्टिकुलर स्कूल में एक बच्चे ने फेक प्रोफाइल ऑफ वन ऑफ द टीचर्स अपलोडेड एंड क्रिएटेड, एंड अ लॉट ऑफ डिफेमेटरी कॉन्टेंट वॉज रिटन. And baad mein he said it was just for fun, we were just trying to, it was just something that we had it in a lighter way, and ye itna serious issue nahi hona chahiye tha. But then he was told that this is a serious issue, and this very action was taken, and the boy was, counseled. But kya criminal responsibility ki age kya hai? Aaj main agar aapse puchu, to legally criminal responsibility ki age kya hai India mein? IPC ke अंदर आप देखेंगे तो 7 साल से छोटा बच्चा है, इवन इफ आई मीन इफ ही कमिट्स अ क्राइम ही कैन बी एक्सक्यूज्ड फॉर दैट क्राइम. बट अगर एक 7 साल से ऊपर का बच्चा है, 12 साल है, 16 साल का है या बड़ा है, इट्स नॉट ऑलवेज पार्डनेबल. एंड इंडिया में जे जे एक्ट है, मैं अब आपको थोड़ा कानून के बाद भी साथ साथ बताऊंगी कि जो इंडिया है उसमें जे जे एक्ट है जिसमें अगर बच्चे क्राइम कमिट करते हैं तो उसकी ट्रायल, उसका पर्टिकुलर प्रोसेस अलग है और उनको ऑब्जर्वेशन होम भेजा जाता है. अभी हमने बॉयज लॉकर रूम केस में भी देखा कि एडमिनिस्ट्रेशन जो एडमिनिस्ट्रेटर था उस पर्टिकुलर अकाउंट का, उसको अरेस्ट किया गया, ऑब्जर्वेशन होम भेजा गया, एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होते हैं और कन्विक्शंस भी होते हैं. सो बहुत हीनस क्राइम हो, जैसे रेप या और कोई पर्टिकुलर बहुत हीनस क्राइम हो, उस केस में वो एडल्ट की तरह ट्राई भी हो सकता है. सो ये सिचुएशंस हमें बताने बहुत ज़रूरी हैं इस टाइम बच्चों को. एंड आप और इश्यूज देखेंगे तो ट्रोलिंग एक बहुत सीरियस इशू है. आपने पीछे मी टू का जो चल रहा था, एक पूरा आई वुड से कैंपेन जो चला, वुमेन राइट्स कैंपेन, वो एक अलग चीज़ है. ठीक है, आपने अपनी वॉइस रखी है उस चीज़ के बारे में, लेकिन ट्रोलिंग जो है, कई सही लिखने वालों को भी ट्रोल किया जाता है. सो इट्स लाइक बुलिंग ओनली इन अ वे. आप उसको परेशान करना या अपनी बहुत ही डेरोगेटरी या अब्यूसिव कमेंट लिखना, हेट स्पीच, वो सब इलीगल होता है.
सो क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी इलीगल है. हम ये केसेस भी कई बारी हम बताते हैं. देन आप फेक अकाउंट्स की बात मैंने बताया आपको. फेक अकाउंट्स लोग क्रिएट कर देते हैं, मैसेजेस बहुत ही ल्यूड मैसेजेस. अगर कोई वर्बली कुछ बोल रहा है, ऑब्जेक्ट दिखा रहा है, सेक्सुअल इंटेंट से किसी बच्चे को परेशान करना या कुछ लिखना या कुछ वीडियो क्लिप भेजना इज ऑल्सो क्रिमिनल. ये एक सेक्सुअल हैरेसमेंट माना जाता है. तो वो करना भी, चाहे एक बच्चा कर रहा हो दूसरे बच्चे के लिए, कुछ इस तरह के मटेरियल भेजना, पब्लिश करना, सेंड करना, ये सब इलीगल है. तो ब्राउजिंग, और जब चाइल्ड पोर्नोग्राफी रिलेटेड बात आती है जिसमें कि बच्चा होता है और वो सेक्सुअली एक्सप्लॉइट हो रहा है उस पर्टिकुलर वीडियो में, अगर ऐसा कुछ क्रिएशन या ब्राउजिंग भी अगर आप करते हो, दैट इज ऑल्सो इलीगल. तो एक ये भी एक कॉन्टेक्स्ट आ जाता है कि जो पब्लिकेशन है ऑफ एनी काइंड ऑफ ऑब्सीन मटीरियल और एनी काइंड ऑफ ट्रांसमिशन इलीगल है, वो भी आईटी एक्ट के धाराएं हैं. मैं आपको डिटेल में वो इतना मैं नहीं समझती कि सेक्शंस यहाँ पढ़े जाएंगे, बट हाँ ये मैं बताना चाहती हूँ कि क्या इलीगल है और क्या नहीं है, जो कि आप आई थिंक आपको जानना बहुत ज़रूरी है. और किसी के पॉलिटिकल या रिलीजियस व्यूज के अगेंस्ट कुछ लिखना अवॉइड करिए, बिकॉज वो भी आईपीसी की धाराएं हैं जिसमें बहुत सारे ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स हुए हैं. अब आईपीसी की धाराएं हैं जिसमें कि बोला जाता है कि आप इस तरह के कमेंट्स और ये पनिशमेंट अप टू 3 years है उसमें और इम्प्रिजनमेंट भी है. ना लिखिए पॉलिटिकल और रिलीजियस काइंड ऑफ कॉन्टेंट. पीछे पीएम केस रिलीफ फंड, अगर आपने देखा होगा उसका हैंडल भी हैक हो गया. आज के टाइम्स में हैकिंग एक बहुत ही कॉमन ऑर्डिनरी सिनेरियो सा बन गया है. तो हैकिंग एक क्रेज हो गया कि हम हैक कर लेंगे किसी का अकाउंट, बहुत आसान है. इट्स अ चैलेंज एंड इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग चैलेंज. मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एथिकल हैकर्स जो होते हैं उनका रोल अलग होता है कि एक सिक्योरिटी फ्लॉज निकालना, एक ऑर्गेनाइजेशन की बेनिफिट में काम करना. लॉ इन्फोर्समेंट का काम बहुत अलग होता है कि वो क्राइम्स को डिटेक्ट करते हैं, क्राइम्स अगर प्रोएक्टिवली ट्रैक करना चाहे उनको डार्कवेब पे जाके पकड़ते हैं, वो रोल्स अलग हैं. लेकिन सिक्योरिटी को सीखने के लिए, एजुकेशनल पर्पसेस के लिए आप कर रहे हैं वो अलग चीज़ है. लेकिन हैकिंग ऑफ समबडी एल्सेस अकाउंट इज अ ब्रीच एंड इट्स अ इलीगल एक्टिविटी अंडर द करंट आईटी एक्ट, विच इज द इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 एंड आफ्टर 3 years ऑफ इम्प्रिजनमेंट एंड फाइन इज प्रिस्क्राइब बाय द लॉ. सो दैट इज द मेन थिंग. नो हैकिंग सिर्फ फैशनेबल वर्ड नहीं है, इसके लीगल इम्प्लिकेशंस हैं और ये हमें आप तक पहुँचाना इसलिए बहुत ज़रूरी है आज कि क्या आप जानते हैं ये चीज़ इलीगल है. इट इज़ इलीगल. देन मैं आपको और भी सिचुएशंस ऐसे बताती हूँ जैसे फेक कॉल्स आ जाते हैं कि आपको एक फेक कॉल आ गया कि आपको एक जॉब ऑफर हो रही है, पार्ट टाइम जॉब, या एक पर्टिकुलर ईमेल आ गया आपको कि आपकी एक लॉटरी लगी है एंड यू कैन एक्चुअली इन कैश दैट लॉटरी, या आपका एक मोबाइल रिचार्ज कर लीजिए अपना फ़ोन बिकॉज आपका कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाएगा इफ़ यू हैव नॉट रिचार्ज्ड. ये कूपन वैलिड है, इससे टू मूवी कूपन्स फ्री मिल रहे हैं. बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं ये और ये सब इलीगल हैं. ये सब विशिंग एंड फिशिंग अटैक्स होते हैं, इनसे बचिए, इनके ट्रैप में नहीं आना. एंड ऑल्सो वाईफाई हैक हो जाते हैं. सो WPA2 सिक्योरिटी यूज़ करिए. पुराने जो वाईफाई टेक्नोलॉजी पे चलते थे वो मॉडल्स मत यूज़ करिए एंड लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाईफाई सिस्टम्स आप यूज़ करें. आई विल बी टॉकिंग अबाउट द सेफ्टी टिप्स मोर इन डिटेल. एक जैसे आप पासवर्ड मैनेजर्स यूज़ करिए, बहुत सारे पासवर्ड्स हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं. सो कीप अ पासवर्ड मैनेजर, वो इनक्रिप्ट कर लेगा आपका पासवर्ड. तो एक जगह पे इंक्रिप्टेड रहेंगे एंड नोबडी विल बी हैविंग एक्सेस टू दैट. दैट्स आल्सो वेरी गुड यू नो वे ऑफ सिक्योरिंग योरसेल्फ. अपने आप को सेफगार्ड करना बहुत ज़रूरी है उस चीज़ के लिए. एंड देन अगर कोई आपको सपोजिंगली व्हाट्सएप पे ऐड कर देता है, आप एक अकाउंट में ग्रुप में चले जाते हैं जो कि गलत इंफॉर्मेशन फैला रहा है या ऑब्सीन मटीरियल है, और आप उससे बाहर निकलते हैं, उसे ब्लॉक कर सकते हैं, रिपोर्ट कर सकते हैं उसे व्हाट्सएप को. And somebody without permission cannot keep adding you in. वो illegal खुद में है. Without your permission, they cannot add you in. So आप वो भी object कर सकते हैं. You can exit the group if you don't want to be a part of the group.
एंड कहीं भी आप कुछ गलत होता हुआ देखें प्लीज रिपोर्ट इट, क्योंकि रिपोर्टिंग नहीं होती तो बहुत इजीली इसे लैक्स वे में लिया जाता है कि कोई रिपोर्ट तो करने की जरूरत नहीं है, इट्स ओके, व्हाई शुड वी गेट इनटू इट. बट आप ये सोचिए कि इफ यू डोंट रिपोर्ट इट एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन, अगर आप नहीं रिपोर्ट करेंगे तो आप तो शायद उस समझदार हैं, आप उस ट्रैप में नहीं आएंगे, आप किसी और की जान खतरे में डालते हैं. सो वी हैव टू टेक अ स्टेप एंड डू समथिंग अबाउट दिस राइट अवे, बिकॉज अगर हम यूनाइटेड वे में एक्शन लेंगे तो उसका आई वुड से इफेक्ट विल बी फास्टर एंड इट इज़ आवर ड्यूटी टू डू दैट, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. और जब कोई ऐप जैसे आप डाउनलोड करते हैं तो रीड द टर्म्स एंड कंडीशंस, और जब फूड ऐप डाउनलोड कर रहे हैं वो आपसे कॉन्टैक्ट्स भी मांग रहा है, वो आपसे फोटोग्राफ्स का एक्सेस मांग रहा है, वो आपसे वीडियोज का एक्सेस मांग रहे हैं. व्हाई हैव यू एवर थॉट फॉर अ सेकेंड, हैव यू एवर थॉट? नो. सो दैट्स व्हाट वी जस्ट कीप टेकिंग यस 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 एंड बाय क्लिकिंग ऑन दैट आई अग्री बटन वी आर एक्चुअली साइनिंग अ लीगल कॉन्ट्रैक्ट. तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है, वी हैव टू सी दैट जो इलीगल है वी शुड नो एंड क्या यू नो स्कैरी हो सकता है, क्या रिस्की हो सकता है, व्हाट इज इट एट स्टेक. तो वी हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल एंड ब्लॉक परमिशंस व्हिच वी डोंट वांट टू गिव, वो भी बहुत ज़रूरी है. एंड देन वी सी अ लॉट ऑफ आई वुड से gaming apps. Aaj ki date mein, I think we have PUBG, we have TikTok, and we have so many new craze among children. Par uska sahi use karna chahiye na. Excessive screen time is bad. And I would say that if you're using TikTok, use it for a good purpose and not, you know, post something which is illegal again. So wo cheezon ka dhyan rakhna hai, and we shouldn't be posting something which is disturbing to anybody, which can bring anybody's reputation down. Kisi ki maana nahi ho, waisa content kyun hum post kar rahe hain. So it is a lot of things at stake. Jab hum enjoyment ke liye kuch karte hain, responsible enjoyment kare as a, you know, responsible citizen. And if you have younger brother and sisters at home, I think it is our duty to tell them as well. And as parents and teachers, hume filtering mechanisms use karne chahiye. सोशल मीडिया को भी फिल्टर करा जाता है, स्पेशली यंग चिल्ड्रन. एंड आई हैव सीन अ लॉट ऑफ पेरेंट्स 13 साल से छोटे बच्चों के अकाउंट्स बन रहे हैं सोशल मीडिया में, एंड दे फाइंड इट सो नाइस दैट आवर चाइल्ड हैज अ सोशल मीडिया अकाउंट, दे आर सो प्राउड ऑफ इट. बट इफ यू आर गिविंग अ चाइल्ड, यू नो, इट्स लाइक गिविंग हिम अ कार एंड टेलिंग हिम ड्राइव व्हेन ही डजंट इवन नो हाउ टू ड्राइव. वी हैव टू टेल देम द रूल्स ऑफ द गेम, एंड दैट्स व्हाट आई टेल स्कूल्स, ऑल स्कूल्स that or education institutions, that you need to give them that netiquette. Do we have a policy or a handbook to educate the children on this? That's the need of the hour, and that's what we do. So we have to give them that knowledge, you know, right from the beginning. Hame unko ye sab cheezein batana hai. And jab hum ek schools ki baat kare ya education institutions ki, libraries hain, desktops hain, labs hain. How many places are we using, apart from CCTVs, how many places are we using filters, you know? And bahut sare aise apps hain jo, you know, schools are even downloading for educational material, but are they checking the source? Maybe that contains virus. Are they checking any you know, with a good anti-spyware and an antivirus? Technology has to be foolproof. Aajkal DLP softwares hain, data loss prevention softwares, and so many good technologies available to ensure that nothing, you know, goes out of your organization. I'm sure there are a lot of good tools, you know, which schools are already deploying. But especially during COVID, हमें online schooling और data and security के बारे में जितनी knowledge और experience मिला है, I think it's a blessing in disguise. And a lot of us are taking this, you know, initiative and lessons from this, you know, this tough period and learning. और हम उसको इम्प्रोवाइज कर रहे हैं, हाउ वी कैन वर्क बेटर एंड सेफ गार्ड आवरसेल्व्स एंड लेट अदर पीपल आल्सो नो अबाउट इट. सो अमंग द सेफ्टी टिप्स, अपार्ट फ्रॉम व्हाट आई हैव डिस्कस्ड विद यू, यू नीड टू आल्सो हैव, एवरी स्कूल हैज अ काउंसलर, बट आई थिंक वर्कशॉप्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट राइट फ्रॉम क्लास. आई थिंक 6th, 7th वी हैव टेकन वर्कशॉप्स एज इंटरेक्शन, वॉलंटरली वी हैव टेकन दीज वर्कशॉप्स एंड दे आर वेरी वेरी हेल्पफुल.
to educate children on what are the do's and don'ts of social media also. Because social media, use kaise karna hai, everybody learns, but kya nahi karna hai is not what they are taught. You know, so that's what is very essential as well. Agar by chance problem hota hai and somebody falls into a trap and ek bachche ko agar kuch aise cyber crime attack hota hai, what is to be done? School authorities obviously should be informed, the principal or the counselor, parent is to be informed. And jo bhi electronic evidence ho na, usko pehle save karna hai. Because ek baar delete ho gaya to wo proof hat jayega na. So we have to keep that. Chahe email hai, chahe message hai, chahe profile hai, that is a piece of evidence. And we have to keep that evidence for our investigation and for our looking into this case. Jab hum courts mein argue karte hain aise matters, emails, messages, CDR data, sab kuch admissible hai court mein. Agar aapke paas original device hai wo, और अगर आपके पास कोई भी तरीके का प्रूफ है, वी कैन प्रूव दिस इन द कोर्ट ऑफ लॉ एंड देयर हैव बीन मेनी केसेस व्हिच हैव सॉल्व्ड बिकॉज ऑफ गुड इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस एंड सम कन्विक्शंस हैव नॉट हैपेंड बिकॉज ऑफ लैक ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस. इसलिए ये संभालना भी बहुत ज़रूरी है जो भी डेटा है एंड दैट्स एसेंशियल. हेल्पलाइंस क्या है? 112 है, cybercrime.gov.in पे आप ऑनलाइन रिपोर्टिंग कर सकते हैं. And more than this, I think we really need to talk to children about, you know, sex education, about discipline, about netiquette, about yoga, about good screen time, which is disciplined screen time. So, ये सब हमें बात करनी है. That is very essential. NCPCR also has some data, you know, good useful tools on such aspects. And then you can also, you see, understand. लॉ क्या है? हम ये सब चर्चा कर रहे हैं, ये सब यू नो लॉ है, ये गलत है, वो गलत है, पनिशमेंट्स कैसी हैं. आईटी एक्ट की अगर आप धाराएं देखेंगे तो सेक्शन 67 है, 67A, इस तरह के सेक्शंस जो हैं वो प्रोहिबिट करते हैं सेक्सुअल एक्सप्लिसिट कंटेंट. कोई भी अश्लील तरीके की तस्वीर या MMSs इलीगल है. 3 साल तक की सजा और 67A में तो 5 साल तक की सजा. किसी की हिडन वेबकैम नहीं लगना है, किसी का बिना पूछे वीडियो नहीं बनाना है और सर्कुलेट नहीं करना है. इस तरह की भी चीज़ें हैं जो सेक्शन 66E में हैं और सी और डी में, 66C और डी में आप देखेंगे आइडेंटिटी थेफ्ट, चीटिंग बाय पर्सोनेशन, किसी को चीट करना कोई और आइडेंटिटी बना करके, वो भी 3 साल तक की सज़ा और फाइन है. सेक्शन 67B में चाइल्ड पोर्नोग्राफी 5 साल तक की सजा है, फाइन है. और मोस्ट ऑफ द क्राइम्स इन आईटी एक्ट अवेलेबल है बट कॉग्निजेबल है, बारिंग अ फ्यू क्राइम्स. कभी साइबर टेररिज्म को भी देख लीजिए कि साइबर टेररिज्म अगर आप कुछ गलत लिखते हैं देश के लिए या यू नो अगेंस्ट द नेशन, अगेंस्ट एनी रिलीजन, अगेंस्ट एनी पॉलिटिकल पार्टी, इट कुड लैंड यू इन ट्रबल अगर हेट स्पीच है. तो IPC की धाराएं हैं, उसमें भी आप काफ़ी सजाएं हैं, जैसे 3 साल तक की सज़ा हो सकती है, फाइन है. और सेक्शुअल हैरेसमेंट ऑफ वीमेन गर्ल्स सेक्शन 354A है. सी और डी जो है 354 का, वो भी इट टॉक्स अबाउट वर्बरिज्म एंड स्टॉकिंग, 3 साल तक की सज़ा, फाइन. तो ऐसे धाराएं बहुत सारी हैं, मैं अगर आपको बताऊं पॉक्सो में भी हैं. सेक्शन 11-12 सेक्शुअल हैरेसमेंट के लिए है और फिर 13 और 14 जो है चाहिए चाइल्ड पोर्नोग्राफी, अगेन उसमें 5 साल तक की सजा है चाइल्ड पोर्नोग्राफी रिलेटेड कंटेंट में, और सेक्सुअल हैरेसमेंट में 3 साल तक की सजा. सो ये कानून है, लोगों को नहीं पता है, कई बार वो सब इजीली उसको कई बार ले लेते हैं, विच इज़ नॉट द केस नाउ एनी मोर. हम वी कांट अफोर्ड टू डू दैट एनी मोर. और जो आप JJ एक्ट देखेंगे तो बच्चों को 18 साल से कम के बच्चे अगर ऐसा कुछ क्राइम करते हैं, चिल्ड्रन इन कॉन्फ्लिक्ट विद लॉ ऑब्वियसली, देन इट इज़ अगेन समथिंग जिसमें उसको ऑब्जर्वेशन होम भेजा जा सकता है. अभी बॉयज लॉकर रूम केस में हुआ है ये, और ये एक फैक्चुअल यू नो न्यूज़ रिपोर्ट्स से सो. एक और डिस्टर्बिंग ट्रेंड है कि हम किसी का हम रिएक्शन चेक कर रहे थे, या किसी का हम फेक अकाउंट क्रिएट करके जस्ट यू वर ट्राइंग टू एंजॉय एंड सी व्हाट द पर्सन सेज.
that's wrong. At times it can be really landing in a lot of problem. So वो चीजें हमें avoid करनी है जिससे किसी को परेशानी हो, criminal intimidation ना मानी जाए वो चीज, आप extortion और blackmail नहीं कर सकते. तो ये जानकारी हमें देनी जरूरी है. और इंडिया जो है, चाइल्ड राइट्स की बात करें और चाइल्ड प्रोटेक्शन की बात करें, तो हम एक UN कन्वेंशन ऑफ राइट्स ऑफ द चाइल्ड के सिग्नेटरी हैं. तो हम एज सिटीजंस, एज गवर्नमेंट एंड एज कहते ना कि इकोसिस्टम है पूरा, स्कूल्स, टीचर्स, एजुकेटर्स, एक मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच से ही काम हो सकता है. हम लोग साथ मिलके एज अ सिविल सोसाइटी, एज अ यू नो डिफरेंट NGOs कमिंग टुगेदर, वी ऑल हैव टू वर्क इन दिस इकोसिस्टम टू एजुकेट एंड यू नो ट्रेन अस इन ईच अदर कि क्या चीजें हैं जो वी कैन स्ट्रेंथन दिस साइबर लॉ सिस्टम, वी कैन स्ट्रेंथन द चाइल्ड प्रोटेक्शन रिजीम. हाउ डू वी डू दैट? इट्स नॉट अ सिंगुलर एफर्ट एट ऑल. जुडिशरी इज प्लेइंग अ बिग रोल. हमने कई केसेस देखे हैं. आपको शायद श्रेया सिंगल वाला केस मालूम होगा जिसमें कि 66A की धाराएं हटी थी. उसमें कुछ एम्बिग्विटी था इसलिए हटा, लेकिन अभी भी कई लोगों का क्वेश्चन आता है कि क्या अब हम कुछ भी लिख सकते हैं क्रिमिनल इंटिमिडेशन, या अब तो वो 66A नहीं रहा. दैट्स नॉट द केस. अभी भी IPC की धाराएं तो हैं और भी लॉ है. अगर किसी विमेन के अगेंस्ट आप लिखते हो तो यू नो अ लॉट ऑफ टाइम्स ऐसे भी कुछ चीज़ें हैं जिससे उसको मानहानि पहुंच सकती है, या सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट होगा. इंडिसेंट रिप्रेजेंटेशन ऑफ विमेन एक्ट भी है हमारी कंट्री में. तो और धाराएं और कानून तो है, तो वो नहीं करना है. फिर कमलेश वासवानी का केस भी था जिसमें चाइल्ड पोर्नोग्राफी को ब्लॉक करने की बात हुई. अभी प्रज्वला का केस चल रहा है. और रिपोर्टिंग मैंडेटरी है, ये कोई ऑप्शनल नहीं है कि किसी के साथ ये हो गया, हमें पता चला तो क्या हम चुप रहेंगे. नो, वी कांट डू दैट एनीमोर. वो एक मैंडेटरी है चीज. और अगर मैंडेटरी है मींस अगर नहीं किया तो सजा भी है उसे. सो वी हैव टू सी. दैट वाज इन द शंकर राव केस. सो ऐसे कई केसेस हैं, कुछ रिपोर्टेड हैं, कुछ जजमेंट्स हैं. और इस कंट्री में हम लोग बहुत कुछ कर रहे हैं इंडिया में कि चाइल्ड प्रोटेक्शन रिजीम को स्ट्रॉन्ग किया जाए. और उनमें से शायद एक इनिशिएटिव मैं कह सकती हूँ आज सर्टेनली, ये एक इनिशिएटिव ये भी है जो हम ITS के साथ कर रहे हैं कि अवेयरनेस इज अ मस्ट. हर स्कूल के पास पॉलिसी होनी चाहिए, हर स्कूल के पास एक यू नो अवेयरनेस ड्राइव होनी चाहिए. एंड कोरोना वायरस के टाइम स्पेशली, अभी आप ऑनलाइन स्कूलिंग कर रहे हैं तो जो वीडियो कैम या पर्टिकुलर वीडियो ऐप कॉन्फ्रेंसिंग ऐप है उसको सिक्योर होना है. यूनिक आइडियाज दीजिए बच्चों को. एंड दे शुड बी टोल्ड कि जो भी टाइम आप इंटरनेट पे स्पेंड कर रहे हैं, रिसर्च वर्क कर रहे हैं, यू हैव टू बी केयरफुल ऑफ सर्टेन वेबसाइट्स. यूज गुड एंटीस्पायरवेयर, गुड एंटीवायरस. इफ यू सी एनीथिंग ऑब्जेक्शनेबल टेल योर पेरेंट, टीचर को बताइए. एंड सिक्योर वाईफाई सिस्टम्स यूज करिए. पासवर्ड्स मत दीजिए किसी को. एंड इफ यू गेट एनी टाइम साइबर बुलीड, कोई आपको बुरी कर रहा है, जस्ट स्पीक विद द पेरेंट और द टीचर. एंड ड्यूरिंग कोरोना वायरस अगर कोई डोनेशन भी करना चाहे तो प्लीज ऑफिशियल हैंडल्स पे जाके करिए. इट्स नॉट समथिंग यू नो दैट वी कैन जस्ट चूज एनी ऐप. और नेट बैंकिंग के टाइम स्पेशली पीपल जस्ट गो और वो अपना नेट बैंकिंग करते हैं, गूगल पे जाते हैं, उसको टाइप करते हैं बैंक का नेम. सो वी डोंट हैव टू मेक दीज मिस्टेक्स. राइट दैट इन द एड्रेस बार. आई थिंक यही क्वेश्चंस थे जो मेरे माइंड में हैं. और ये पर्टिकुलर एस्पेक्ट्स थे जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रही थी, क्योंकि स्पेशली लॉकडाउन में ये फेक ऐप्स, फेक न्यूज, फेक वैक्सीन, फेक ट्यूटोरियल क्लासेस, फेक आई वुड से एस्ट्रोलॉजर्स एंड फेक कोचिंग सेंटर्स एंड साइकोथेरेपिस्ट एंड साइकोलॉजिस्ट, ये बहुत ज़्यादा है. And please verify the source. You know, privacy law पे question आया है चार मिनट में. So yes, India में fundamental right है, right to privacy now. And इसका एक बहुत important judgment आया था 9-judge bench का, KS Puttaswamy case, जिसमें हम हमारी खुद की data and हमारी खुद की privacy is sacrosanct. हमारा कोई भी right to privacy breach नहीं कर सकता, क्योंकि वो अगर करेगा तो हम उस पर एक्शन ले सकते हैं. तो आप अपनी प्राइवेसी अपने आपके हाथ में. यू हैव टू प्रोटेक्ट योर सेल्फ एंड ट्राई एंड अवॉइड ऑल द पिटफॉल्स. तो मतलब यू नो
a lot of times हम लोग नहीं करते जो we should be very careful about. And Google search करते हैं या कुछ भी in search engine पे जाते हैं कोई particular keyword और आपको जो first page पे जो भी clicks और links दिखते हैं आपको लगता है ये verified है ये सही होगा. But that's not the case always. Please verify. बहुत सारी fake websites चल रहे हैं इस time जो कि claim करते हैं कि हम एक NGO हैं और हम ये activity कर रहे हैं. We are trying to curb coronavirus. We are trying to spread. We distribute food to people. They may not be really genuine. तो उनके बारे में properly reviews पढ़िए, उनके बारे में जानिए, and then only engage in a service, कोई भी service हो. So that's very essential for all of us, you know. And third parties, vendors के through भी बहुत सारे ऐसे attacks हो सकते हैं, hacking attacks. So we have to safeguard our systems. एक होता है आपने सुना होगा VPN service, virtual private network. So वो use कर रहे हैं. Most schools have started using it, where उनका platform जो है वो एकदम secure रहता है. And बहुत सारे platform VPN use में basically shifted. उसमें ये रहता है कि security रहता है. Whatever data is going is secure. So you don't have to worry about who is reading that data, because वो बहुत select individuals के पास जो organization के अंदर हैं उसको के पास जाता है. फेक कार्टून्स बनाने, डीप फेक्स बनाने, ये भी एक इमर्जेंट ट्रेंड है एंड कुड बी डिस्टर्बिंग एट टाइम्स, बिकॉज अगर वो डेफेमेटरी है, मेमर्स बनाने और व्हाटएवर, यू नो, इट्स बिकमिंग अ क्रेज अमंग द यंग जनरेशन. बट अगर वो डेफेमेटरी है, अगर वो कुछ सेक्सुअली एक्सप्लिसिट है, तो वो ऑब्वियसली इलीगल है, यू नो. सो नोइंग, हैविंग सेड दैट, यू हैव टू बी केयरफुल ऑफ व्हाट यू आर मेकिंग. एंड इफ यू आर, यू नो, एक और भी क्रेज है जैसे रूमर मॉन्गरिंग है, हैप्पी स्लैपिंग है, ये सारे टर्म्स जो हैं क्या है, बेसिकली बुलिंग के हाइब्रिड्स हैं. अगर जस्ट फॉर फन हम एक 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 ऐसा पीछे क्लिप भी आया था जिसमें एक स्कूल में हुआ है ये, दैट दो बच्चे लड़ रहे हैं, दे आर स्लैपिंग ईच अदर एंड अब्यूजिंग ईच अदर, दैट गोज वायरल. ऑब्वियसली इट इज क्रिएटिंग, यू नो, अ रेज अमंग पीपल कि ये हो क्या रहा है. एंड समटाइम्स दे आर डूइंग इट फॉर फन. Sometimes it is real. So be as it may, I mean, what we have to do is try and avoid getting into situations like these, which can put the school's reputation, the child's condition, mental condition into stake, because today he may be doing it for fun, but it could be illegal per se, or baad mein bhi it goes viral, and if his name goes bad, then obviously it gives a bad impression and it creates a bad effect on the child as well as the family and the school. So please be responsible. मैं आपसे ये I would urge all of you, ये गुजारिश करती हूँ कि you have to be really really careful of what you are doing. ये request. If there are any questions from you, the audience on the chat window, I can just answer any of them. Mute your mic. Everyone is requested to please mute your mic. Yes, can ma'am. See a few questions coming. Yeah. Can you read out any questions you'd like me to answer? Any of the yes, ma'am. Admin. Yes, ma'am. One important question we are having is that as per the survey of the Microsoft, India is number third in the cyber bullying. According to a recent survey, 53% of the Indian children between 8 and 17 years have been bullied online. Yes, there have been reports. Is it really so, ma'am? We are in such a bad situation in this field, yeah. Cyberbullying. Yes, it is. I think there were earlier studies, one in every child, like 8 children is being cyberbullied. That was 1 or 2 years ago statistics, you know, that we saw. But now, I've written extensively, researched extensively on this. It's not just here, everywhere across the world, Europe, US, UK, you name the country, cyberbullying has been on the rise. Humne, you know, UK ke bhi papers padhe hain, LSE mein research ho raha hai, India mein research ho raha hai, surveys are there. And this is one of the most, I would say, rampant
साइबर क्राइम्स अफेक्टिंग एवरी चाइल्ड टुडे. आप सोचें व्हाट्सएप के थ्रू या वैसे कोई भी ग्रुप फॉर्म हो जाते हैं, देन वंस दे स्टार्टिंग शेयरिंग होमवर्क्स एंड अदर यू नो असाइनमेंट्स और डूइंग सम प्रोजेक्ट्स टुगेदर, एंड समबडी राइट्स सम डेरोगेटरी रिमार्क ऑन द ग्रुप टू पुट द चाइल्ड्स यू नो सेल्फ एस्टीम एट स्टेक, इट हैज अ ह्यूज यू नो मेंटल स्ट्रेस ऑन द चाइल्ड. तो वो भी बुलिंग का एक फॉर्म है. सो व्हेन वी यूज सोशल मीडिया टूल्स और अदरवाइज इंटरनेट, यू हैव टू लेट देम नो कि आप कुछ भी ऐसा मत लिखिए व्हिच मेक्स फन ऑफ अनदर पर्सन टू सच एन एक्सटेंट व्हिच ही फील्स बुलीड एंड देन ही डजंट वांट टू कम बैक टू द ग्रुप एंड यू नो ही एग्जिट्स द ग्रुप एंड ही सफर्स अ डिप्रेशन एंड ही सफर्स अ यू नो सीवियर आई वुड से प्रेशर. He refuses to go to school. I've handled these cases. They have happened and they're for real. And such children undergo a lot of trauma. So we have to, you know, ensure the school has a good policy in place or the educational institution. And the child actually comes up and reports something. He has to open up. So communication channel has to be always open. And law is there. I mean, we follow such, you know, there are committees, there are disciplinary actions taken. Children are counseled. The idea is to rehabilitate. We have maintained to be mainstream, basically. They have deviated. They have to be told where they're wrong. And when it comes to serious cases, they have gone to courts. We've seen that, you know, convictions also happen at times. They are in the juvenile justice court, in the observation home. So, cyberbullying, yes, I agree, is affecting probably number one problem across India at this point. मैम, आज की जनरेशन के लिए एक क्वेश्चन है. एक हमारा बहुत कल्चर हो रहा है स्पेशली यंग जनरेशन के लिए, फेसबुक पे अगर हम घर से निकले हैं, वी आर गोइंग टू वॉच अ मूवी और वेर एवर वी आर गोइंग वी आर पोस्टिंग इट ऑन द फेसबुक. डज इट रियली अफेक्ट आवर लाइफ इफ आई टॉक एज कंपेयर टू द साइबर? यस मैम, because a lot of people are posting from the airport we are traveling and the next day the house is burgled, you know. Yes. So yes, ma'am. There could be a burglary. Somebody who's on the net, we don't know who all we have befriended, you know. There's another craze, people befriend other people and they don't even you know wait to see whether how do we know this person. There's a request from a stranger just to grow the followers. It's a craze. They don't sleep, they want to see how many followers we've added in the day. So they add people, and criminals are on the lookout such people who like to do a check-in, check-out every single day, you know, and they see and they then go and, you know, attack such people only through various means, through either social engineering attack or through even physically, you know, say going in, you know, maybe stealing property or other materials from their house. Or they could even harm the child. A lot of parents like putting a lot of pictures of their children in various ways, and that could lead to trouble. So avoid putting unnecessary pictures, you know. That is something which I really feel is important. Yeah. Okay. Thank you, ma'am. Ma'am, a question hai Vidhi Kalyan ji ka, jo hamesha mere bhi dimag mein rehta hai. Question hai, ma'am, kisi bhi application ko jab hum install karte hain, to wo permission allow karta hai ki share your photos and videos. Is it really safe or not? No, I don't think it depends on the service you're taking. Agar aap supposing ye ek service le rahe hain jisme ki you have to safeguard your pictures in that particular vault, you know, or that envelope encryption ke liye, to it's a different thing. If you're taking a good service from that point of view, if they want you know access to your photos and pictures which you want to put in there, that's okay. But if something like a food delivery app or something which is you know maybe just a learning app to learn a few concepts, ask you for your videos and pictures, you should have a, you know, trigger or an alarm in your mind that why is the access needed, and immediately deny that. And if that application refuses to take you forward even with your refusal to allow them, you can simply leave the app. You don't have to, you know. And as regards privacy, you can even alter a particular, you know, if you've downloaded an app and supposedly you've already given permission, you have options to stop giving that information, change it in the privacy setting of that app. Okay.
Okay, so you can disallow that particular right even now. So you don't lose on the content which you have already uploaded in the app, and yet you are able to protect your privacy. So that can be done. Okay. मैम जैसे कोरोना टाइम पे कैंपेन है वॉश योर हैंड, वैसे ये क्वेश्चन है डॉक्टर उमंग मैम ने यहाँ पे दिया हुआ है कि क्या ऐसा ही कोई कैंपेन है वॉश योर साइबर हैंड्स कैंपेन वाज टू कीप कम्युनिटी सेफ फ्रॉम साइबर क्रिमिनल, इज देयर एनी कैंपेन विद दिस नेम मैम वॉश योर साइबर हैंड्स? आई हैव टू see it for sure. I haven't looked at the details of this, but there are new campaigns being launched every day. I always see whenever such an like a campaign is launched, who is the organizer or who is the person who is launching or the entity, you know, because a lot of, you know, people who are criminals, they are trying to use this time to create various handles and various hashtags and things. They will then send follow requests, and you know, when you actually follow, they would send you links, and then you could be duped. So yes, I've heard about this, but I'm not sure about the credibility. I cannot comment on it without having verified it. Yeah. Ma'am, Priya Mehto ji ka ek question hai, reporting any unacceptable content on social media is how much effective or to what extent it helps? There was another case I had handled on this in regard. Social media की responsibility कब बनती है? क्या वो liable हैं? पहली बात है वो दिखाते ही क्यों हैं अपने platform पे if something is illegal, you know, that is another question. Now, in one of the cases, a girl, she was, she had put up a complaint to us. Basically, she wanted to, file a complaint against a particular person who has put some derogatory material about her. वो इंडिया में नहीं रहती थी, बाहर रहती थी कुछ टाइम, एंड उनके अगेंस्ट बहुत सारे वेबसाइट्स क्रिएट हो गए थे जिसमें उनकी पर्टिकुलर पिक्चर्स थी, एंड दैट वॉज अ साइट ऑफ रिवेंज पॉर्न. अर्लियर शी न्यू समबडी, और बाद में उसने उसी पिक्चर्स को वेबसाइट्स बना करके और उस पिक्चर्स को अपलोड कर दिया, एंड ही वाज ट्राइंग टू ब्लैकमेल हर. सो यू नो ऑन सोशल मीडिया. Okay, so it was also on social media and certain websites were created. So when that happened, to social media ko inform kiya. We had sent them a legal notice also, apart from sending a basic report abuse letter. So they did not take action. Jo 36 hours ka time diya gaya hai unko action lene ka, agar wo uska jawab nahi dete, block nahi karte us cheez ko, then you can take them to court. और उस केस कई केसेस में हमने ऐसा किया है. वी हैव गॉन टू द कोर्ट एंड द कोर्ट हैज ऑर्डर दैट यू हैव टू रिमूव दिस कंटेंट, यू नो द सोशल मीडिया हैंडल हैज टू रिमूव दिस कंटेंट विद इन 36 आवर्स फ्रॉम द डेट ऑफ द ऑर्डर. इफ दे डोंट डू दैट, देन वी हैव स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स टू से दैट द एंटायर वेबसाइट और दैट पर्टिकुलर सेक्शन विल नॉट बी विजिबल इन फ्रॉम एक्सेस इन इंडिया. तो ऐसे केसेस हुए हैं एंड वी आर डूइंग दैट एवरी डे सिनेरियो है नाउ, यू नो दिस सॉर्ट ऑफ अ थिंग. But most of the times, they remove the data once they get a legal notice from us. Even if they have not removed it in the first instance, jab ek complainant usse complaint karta hai. So there is access to justice hai, aur special courts bhi hai India mein. We are able to get justice in many cases. Okay, ma'am. Okay, thank you. Ma'am, Simran Chaudhary ka question hai. Ma'am, how can we know that our phone data or camera photos are safe or not? Is someone hacking our photos or not? A very important question, ma'am. Very important, I agree. Although I cannot give you the names of vendors right now because it doesn't, such webinars or such interactions, we should not be propagating any particular brand. But I will say that there are some very good companies, reputed companies, who are giving a product that you can simply download from the web. And those apps or software allow you, them, you know, if you allow them access to the pictures and photographs or your entire material, they will not take anything. Their privacy policy says so. And it will be basically loaded onto your system and they will do a screening. You can screen it and check the entire, report is generated, whether the phone is hacked or not, or whether the system is running fine. Just like you have antivirus and anti-spyware you install on your system, similarly you get similar softwares for phones also.
to check specifically malware. There are malware, softwares available. You can download a credible, good software and from any good reputed company, and I think that should work. Ma'am, Gopal Jain ji ka question hai, ki how we can protect our monetized website to being hacked? From being hacked? Yes, ma'am. Okay, so as we know, even if it's a very, I would say, superior technology deployed or any particular, security system deployed, yet there is always a loophole. So we try to bring in new plugins every day. We try to have new technology improvements every day because there are new ways that criminals find to get into a system. So all you can do is deploy the best of possible systems, have VPNs installed for your communication, and on your server have good firewalls, a good secure server system with a complete backup. And, that should be able to safeguard you from a lot of attacks, cyber attacks. The website level is one security. Then your nodal, your particular system you're using, the device point is another layer of security. The software you use is another layer of security. The OS that you use, that is another level of security. So it's like a pyramid. Security cannot be just one layer now anymore. There are multiple layers of security. And there is no one foolproof solution. You have to use different vendors and products to reach that pyramid and to, do a proper security mapping. And that's what is essential. The computer security is a huge field in itself now, especially, to safeguard your websites. मैम हमने आपका बहुत टाइम लिया है, एक लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछना चाहेंगे जो जो हम सबके लिए बहुत यूजफुल होगा. मैम नंबर वन की हमें कितने फ्रीक्वेंटली अपना पासवर्ड चेंज करना चाहिए? और मैंने ये भी देखा है कि बहुत से लोग की आदत है कि जीमेल, फेसबुक, इंस्टा सबका एक ही पासवर्ड यूज करते हैं. डोंट डू दैट. हमने ऐसे केसेस रियल लाइफ में देखे जिसमें कि वो पासवर्ड्स इस तरीके से एक ही, और ये मैं जिसकी बात बता रही हूँ एक बहुत ही सीनियर सीईओ लेवल ऑफिसर है कंपनी के हुज ईमेल वाज हैक्ड. ओके. एंड प्रॉब्लम विद दैट वाज उसके बाद सारे सोशल मीडिया हैंडल्स भी हैक हो गए बिकॉज सेम पासवर्ड था. सो डोंट मेक दैट मिस्टेक. वी नीड टू कीप चेंजिंग आवर पासवर्ड्स एंड दैट्स व्हाई आई सेड यूज अ पासवर्ड मैनेजर बिकॉज इतने सारे पासवर्ड्स को लिखना कहीं दैट इज ऑल. सो एक पासवर्ड मैनेजर यूज करें सो दैट यू कैन keep them all in a safe place, and try and use alphanumeric passwords which have special characters, and you keep changing every week at least, or 4 days if you can. It depends on the level of exposure that you expect in your role. So that is essential. Thank you so very much, ma'am, for such a wonderful session. I am sure we all will definitely keep in mind all the measures you have suggested to keep us digitally safe. It was much needed session in this time, ma'am, when we are totally dependent on the digital environment. Thank you so much, ma'am. I hope you all have derived some value from this session, and join me on social media. I'll be informed on the latest developments. And thank you to ITS, Dr. Sunil, Nancy, and Umang, and all the core faculty members who have joined us today. And each one of you, thank you for being here with us. And it's been a pleasure as always. And I look forward to more interactions with ITS and all of you. Thank you so much. I request director sir for his concluding remarks. Sir, please. Thank you so much, Dr. Vidushi ji. Ma'am, always. It is, in fact, it seems that this will continue. In this time, especially when we all are under forced lockdown and forcibly migrated on digital platforms, the most important thing which is required to keep ourselves safe is to aware of all these things, because many a times it happens as a student, and not only as a student but as a mature person also, sometimes it happens that due to non-awareness we get indulged in activities like what you mentioned, and then
we are trapped into a situation where it becomes a legal matter, and then it becomes very difficult to come out of it. So I'm sure that all the students, the faculty members, those who have joined in this session, they must have got a deep insight and how nicely it was explained that we all know what actually law is, how difficult it is to interpret it. But the sections which were very important for all of us to know, to understand, and to protect ourselves from getting trapped into such things, it was really enlightening. And I'm sure that we all will understand and we all will take care to keep ourselves safe, secure, and still present on virtual platform. Thank you so much. I want to say one more thing. Because of quality of time, we may not be able to take all the questions today. But please feel free to compile all the questions and send to me on an email to me. And I will be able to answer them, during this weekend. And I hope to, remain connected with you all. So feel free to write to me, or I just can compile the questions also if we've not been able to take all of them right now. That would really be great, ma'am. Thank you so much, Jahil. On behalf of all the faculty members, all the students, thank you so much, ma'am, for this enlightening session. And we look forward to such many more sessions to keep us enlightened, to make ourselves aware. Thank you so much to me. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you so much, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you.